देखें चावल, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह चावल गर्म दुआ निकल आपको टाइम दिखाते 6:30 का टाइम है। और ये चावल चने की दाल दो किलो आलू। हाँ भाई जरा जैसे कर रहे हैं। खीरा कैसा किलो है? खीरा यार मिलेगा 120 का। 3 hours later. क्या देख रहे हैं? तोतों को सेव किया हुआ है, ऊपर से खोला हुआ है और यहाँ से किया हुआ है बंद कि हवा ना लगे, ठंडी हवा चल रही है बाहर। और ये देखें ये रात चलेगी 7:15 बजे और ये आएगी 8:15 बजे या 8 बजे। कल 8 बजे आ गई थी। ये देखें मामा के दूध बॉईल करे, साथ सालन है और ये दूध बॉयल हो रहा है। ये मामा ने दी है सुखाने के लिए, साल से करके सूते रहेंगी। और ये बड़ी आपके जैकेट है लेदर की। The next day. ये पानी रखा हुआ, एक ये बनी ये डबल डबल पानी रखा हुआ गर्म करने के लिए। गैस चल रही है, 4 बजे गैस आएगी। ये देखिए 3:30 का टाइम हो गया, आधे घंटे बाद गैस आ जाएगी। ये देखिए बल्ब सही करवाया रात को, तो ये नजर आ रहा बल्ब इसके ऊपर, तो इधर लगाना, इसी बल्ब लगाना रात को सही कराया। ये लाइट इनकी हल्की होती है। मामा के बल्ब बड़े जो बल्ब बनता है वो मंगाएंगे अब। अभी लाइट आएगी, पानी गर्म होगा तो नहाएंगे, फ्रेश होंगे, फिर आपका कपड़े चेंज करके फ्रेश होके या फिर नीचे सलाम करते हैं। ठीक है, राइट बैक। लेकिन भाई मेरी फैमिली, हमारी फैमिली मैं ना आ गया हूँ बाहर भी। काफ़ी अच्छा व्यू आया और सब कहते हैं अब ठीक है। इसके नीचे शर्ट है, वो शर्ट इसके नीचे शर्ट है जो मामा ने लगाया था बड़ा एडमिटी, वो काफ़ी अच्छे व्यू आया। काफ़ी कम हो गए, मैंने चेक किया तो रेंट कम हो गए और सब कहते हैं ठीक है। अभी मैं नमाज़ पढ़ के हम संभाल नहीं जाएंगे बाहर, वो आपको वो भी आपके साथ शेयर करें हमारी फैमिली। और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब किया लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें ताकि पता चले आप मेरी फैमिली है। और कमेंट सेक्शन जरूर चाहेंगे आपको मेरा ब्लॉग कैसा लगा है, कमेंट सेक्शन करें। और नमाज़ पढ़ के अजान होनी है मगरिब की नमाज़ पढ़ के फिर चलेंगे, मिलते हैं थोड़ी देर में आपसे। याद देख रहे हैं ये सब्जी हफ्ते की पापा ने ला दी है मामा को। एक ये सब्जी जो नजर आ रही सामने, ठीक है, ये हफ्ते की पापा ने ला दी है मामा को। जो पकाना है वो पका लेंगे मामा। आज हफ्ते का दिन है तो आज मामा मिक्स चावल पकाएंगे जो आपको तो खाएंगे रात शाम के टाइम। A few inches later. अस्सलामुअलैकुम, क्या चाल सब ठीक है? ठीक होंगे। आज के जो वीडियो शेयर करें चाहते हैं ब्लॉग के, जिन्होंने अब तक चैनल को लाइक किया चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और आज इतने दिनों बाद सूरज निकला है तो दिखाते हैं आपको सूरज। ये देखें धूप तो निकली हुई है, ये हम देख रहे हैं धूप निकली है हल्की हल्की। सूरज दिखा दें, सूरज भी निकला हुआ है। ये देखें धूप काफ़ी अच्छी धूप निकली है, इतनी देर होनी चाहिए धूप। तो मौसम कैसा है आपकी शहर में बताएं ज़रा। सब ठीक है? और क्या चल रहा है आजकल लाइफ में? करते हैं लोग, लेट्स गो। अभी नहीं खा रहा हूँ आलू और रोटी, हैं आलू रोटी चले। ये मैं दे दिए, बाकी जो बर्तन थे वो भी ले लिए, करते हैं घर। A few moments later. क्लिप देखा, ये मैंने गया था मामू के घर, तो
तो उनको पराठा देने गया था, साथ दही देने गया था, बीमार है, उंगलियाँ उन्हें दुआ करनी। और यही इस ब्लॉग को यही ब्लॉग को अच्छा लगे लाइक करने वीडियो को लाइक करें, मस्त लाइक कर दें, मस्त करें। अच्छा लगे तो कमेंट तो बताएँ कि आप ये ब्लॉग कैसा लगा। ठीक है, इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। और मुझे इंस्टाग्राम फॉलो करने लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दी है। तो मौसम काफ़ी अच्छा है, हवा चल रही है हल्की की। ठीक है, इस ब्लॉग को यहीं करते हैं। टाटा, बाय।